हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। आज हमारे पास जो फ्री डिस्क का बॉक्स है और कंपनी में आपको दिखा देता हूँ। कंपनी फ्रेंड्स क्या है। फ्रेंड्स, ये चाइनीज मदरबोर्ड चाइनीज डब्बा है, तो मैं प्रॉब्लम भी आपको बता देता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स, तो हमारी ये तारें लगी हुई हैं, आपको दिखा देता हूँ तारें। यहाँ पर ये तारें लगी हुई हैं फ्रेंड्स टीवी के अंदर। जो फ्रेंड्स जो साउंड की प्रॉब्लम है वो नहीं आ रही है। मैं साउंड का अगर आपको दिखा देता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स, आप आवाज़ को देख सकते हैं, मैंने फुल आवाज़ को किया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आवाज़ भी आपने देख ली, तो लेकिन जो हमारा साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, हम देख लेते हैं साउंड की प्रॉब्लम है कौन सी। तो मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जो हमारी साउंड आईसी है वो ये है। तो हमारी फ्रेंड्स ये साउंड आईसी है और ये जो इसमें लगे हुए हैं बस्टर, ये साउंड के आगे हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं इसकी आवाज़ को सेट कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ कैसे होगी। तो दोस्तों सबसे पहले हमने एक जंपर मारना है। जंपर मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से कहाँ तक का मारना है। तो दोस्तों, यहाँ से पहले एक जंपर यहाँ मार लेना आपने। दिखा देता हूँ, यहाँ मारना है। चलिए मार देता हूँ।
फ्रेंड्स पहला जंपर मैंने यहाँ पर लगा मारा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स पहला जंपर यहाँ से, और जो हमारा दूसरा जंपर लगेगा, तो फ्रेंड्स ये डाइवर्ट है यहाँ पर, इस आईसी की साइड में आप डाइवर्ट देख सकते हैं, तो आपको दिख गया होगा। यहाँ पर तीसरा जंपर लगा फ्रेंड्स। तो चलिए मैं एक बार इसको जो है चालू करके देख लेता हूँ। हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। आज हमारे पास जो 3 डिस्क का बॉक्स है, और कंपनी में आपको दिखा देता हूँ। कंपनी फ्रेंड्स क्या है, फ्रेंड्स ये चाइनीज मदरबोर्ड, चाइनीज डब्बा है। तो मैं प्रॉब्लम भी आपको बता देता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स तो हमारी ये तारें लगी हुई हैं, आपको दिखा देता हूँ तारें। यहाँ पर ये तारें लगी हुई हैं फ्रेंड्स टीवी के अंदर। जो फ्रेंड्स साउंड की प्रॉब्लम है वो नहीं आ रही है। मैं साउंड का अगर आपको दिखा देता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स आप आवाज़ को देख सकते हैं, मैंने फुल आवाज़ को किया हुआ है। तो फ्रेंड्स आवाज़ भी आपने देख ली, तो लेकिन जो हमारा साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं साउंड की प्रॉब्लम है कौन सी। तो मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स जो हमारी साउंड आईसी है वो ये है। तो हमारी फ्रेंड्स ये साउंड आईसी है, और ये जो इसमें लगे हुए हैं बस्टर, ये साउंड के नाके हैं। तो फ्रेंड्स चलिए मैं इसकी आवाज़ को सेट कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ कैसे होगी। बना दूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमने एक जंपर मारना है। जंपर मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से कहाँ तक का मारना है। तो दोस्तों यहाँ से पहले एक जंपर यहाँ मार लेना आपने, दिखा देता हूँ यहाँ मारना है। चलिए मैं मार देता हूँ।
फ्रेंड्स पहला जंपर मैंने यहाँ पर लगा मारा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स पहला जंपर यहाँ से, और जो हमारा दूसरा जंपर लगेगा, तो फ्रेंड्स ये डाइवर्ट है यहाँ पर, इस आईसी की साइड में आप डाइवर्ट देख सकते हैं, तो आपको दिख गया होगा। यहाँ पर तीसरा जंपर लगा फ्रेंड्स। तो चलिए मैं एक बार इसको जो है चालू करके देख लेता हूँ पहले। तो फ्रेंड्स चलिए मैं इसकी टेस्टिंग करता हूँ। सिंपल करना है।